ला चाचा उठाओ बाल्टिया। ट्रेंडिंग में चल रहा है, इसके लिए वीडियो देखिए। अरे देख खसाई के भाव इतना जल्दी कैमरा लगा थी। अरे खसिया नहीं रुका था। नहीं रुका था, पता नहीं कौन खांसी हो तू है। दवाई ले ले। अरे वहाँ कहाँ गए बाबू? अब्बा तो गिरे रहे। अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे बताओ। अरे अगेन जल्दी आ। अरे दादा अरे उतार, वहाँ कहाँ फंस गए बाबू? उतार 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 उतार। अरे उस्ताद पूरी तरह फंस गए। अरे उतार बहुत और कमन खांसी हुआ है। अरे उस्ताद दब गया बीचों बीच। अरे तो उतरना काहे लगा है? या हाँ नहीं उस्ताद। अरे वहाँ कहाँ चला गया बाबू? रुक जा, वहीं रहे। पकड़ उतर उतर। कहाँ गए बाबू? अरे हम बड़ा बलाय अपना नीचे भागी गए। अरे कहाँ गए? चले गए यार। उतर बाबू, उतर ही। खतरा बाहर घुसर जाइए अब। अच्छा तो कैसे उतर बे? उतर उतर, हाँ उतर उतर। छोड़। अरे बाप हो गाड़ी में चटाई गई। चलो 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 यार, ये बाहर मत छोड़ यार। कहाँ गए हो चाचा? चाचा चाचा ओ! अरे गले नीचे वहाँ कहाँ कर रखो यार तू? अरे बाप हो। अरे वहाँ कहाँ से बताओ, छोड़ो यार, छोड़ो। अरे माफ कर दे चाची। चलो यार तुम भाग लियो। अरे तुम्हें कौन जरूरी हमारे ऊपर आ जाएगा? अरे हम जाना तो 100। अरे जानन नहीं, 76 लगाई दे तो गड़िया फाड़ दे, पूरा जिंदगी जलिए मैं। भाग चल भाग चल।